जय श्री राम। नमस्कार दोस्तों, सुस्वागतम आपके चैनल DRX सुधीर फार्मासिस्ट पे। दोस्तों, मैं हूँ फार्मासिस्ट सुधीर एंड आपको मेरे चैनल पे स्वागत करता हूँ। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं आस्ताकाइन सिरप के बारे में। दोस्तों, जो आस्ताकाइन सिरप होता है होता क्या है, उसका कंपोजिशन क्या होने वाला है, उसका कंटेंट क्या रहेगा, मार्केट प्राइस क्या रहेगा एंड उसके साथ साथ यूजेस, डोजेस, साइड इफेक्ट, इम्प्लीकेशन के बारे में कंप्लीट डिटेल बात करने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक बनाए रखें। दोस्तों, ये जो आस्ताकाइन सिरप होता है ये एक शुगर फ्री मेडिसिन होता है, शुगर फ्री सिरप होता है। ये आसानी होता है डायबिटीज़ पेशेंट को इनटेक करने में अगर डॉक्टर प्रेस्क्राइब किए हैं। ठीक है। अब जो छोटा बच्चे होते हैं, चिल्ड्रन होते हैं, उन लोग को थोड़ा ये कड़वा लग सकता है। दोस्तों, जो आस्ताकाइन सिरप होता है उसकी कंपोजिशन की बात करें तो इसमें रहता है गुआफेंसिन इसमें 50 mg में मौजूद होता है। ठीक। उसके बाद दोस्तों इसमें टोर्बिटालिन रहता है 1.25 mg में। उसके बाद ब्रोहेक्सिन रहता है इसमें 2 mg में। दोस्तों, इन्हीं तरह से इसका कंपोजिशन, ये जो दवाई आस्ताकाइन होता है उसमें मिलाए होते हैं, ये सारे मेडिकल मॉलिक्यूल्स होता है जो आस्ताकाइन सिरप के अंदर डाला गया है। ठीक है दोस्तों, इसकी जो पैकेजिंग की बात करें, मार्केट की बात करें कि कितना ml में ये मौजूद होता है, कंटेंट की बात करें तो ये 60 mg में मौजूद होता है, 60 ml में मौजूद होता है एंड 100 ml में भी मौजूद होता है। जो छोटा वाला पैक होता है और बड़ा वाला पैक होता है। दोस्तों, उसके मार्केट प्राइस की बात करें तो ये 50 या 51 से शुरू होता है एंड जो भी MRP होता है उसी तरह से शायद 100 तक भी जा सकता है। उसी हिसाब से आपको मार्केट में अवेलेबल हो जाएगा। दोस्तों, उसके बाद उसकी यूजेस के बारे में बात करें कि उसका यूजेस क्या होने वाला है। दोस्तों, किसी भी पेशेंट को काश हो रहा है, यानी कि कफ विथ म्यूकस, कफ के साथ साथ म्यूकस निकल रहा है, तो उसी केस में डॉक्टर इसको प्रेस्क्राइब करते हैं। दोस्तों, ये कैसे काम करता है कि जो गुआफेंसिन होता है या टोर्बिटालिन होता है, जो भी ये हमारा जो नोज होता है, जो विंड पाइप, जिसको एयर पाइप भी बोला जाता है, एंड लॉन्ग से म्यूकस का लेवल को थिन करते हैं, यानी कि कम करते हैं। इसलिए कम करते हैं ताकि जो भी कफ होता है उसको निकालने में हमें आसानी हो सके। तो अगर ये थिन हो जाता है म्यूकस लेवल तो हमारा कफ आसानी से निकल जाता है और धीरे धीरे हमारा कफ क्या होता है, सही होने लगता है। ठीक है। उसके बाद दोस्तों, ये जो कफ विथ म्यूकस के साथ साथ साइड सिम्टम जैसे कि रनी नोज, वाटरली आई, स्नीजिंग, इचिंग, ये सारे कुछ साइड सिम्टम होता है। वही सिम्टम को सही करने में भी ये मददगार होता है और सही भी करता है। बट कोई भी पेशेंट को अगर स्नीजिंग, रनी नोज या वाटरली आई हो रहा है तो ये जो दवाई को प्रेस्क्राइब शायद नहीं किया जाता कहीं कहीं बार, बट कफ विथ म्यूकस के साथ साथ ये जो दवाई को दिया जाता है ताकि ये जो साइड सिम्टम भी उसी दवाई से ठीक हो जाता है। समझिए। ठीक है दोस्तों, उसके बाद उसकी डोजेस की बात करें। दोस्तों, एक अडल्ट को इसको दिन में 10 ml यानी कि 10 ml 2 से 3 बार दिया जाता है पेशेंट का कंडीशन को देखते हुए। उसके बाद चिल्ड्रन की बात करें तो उसकी एज और वेट के हिसाब से दिया जाता है, 2.5 ml भी दिया जाता है कई बार। तो अगर छोटा से थोड़ा सा बड़ा हो गया है पेशेंट, जो चिल्ड्रन होते हैं, तो 5 ml भी दिया जाता है। पेशेंट का जो वेट एंड एज को देख के ये निर्धारित किया जा सकता है छोटे लोगों के लिए, बट अडल्ट 2 से 3 बार ले सकते हैं 10-10 ml। दोस्तों, उसके बाद उसकी साइड इफेक्ट की बात करें कि कौन सा साइड इफेक्ट नज़र आने का संभावना होता है। दोस्तों, स्नीजिंग होने का संभावना होता है, नाउजिया होने का संभावना होता है, वोमिटिंग होने का संभावना होता है, स्वेटिंग होने का संभावना हो सकता है। उसके बाद स्किन रैशेस होने का भी संभावना हो सकता है। बट ये जो साइड इफेक्ट सीरियस साइड इफेक्ट नहीं होता है दोस्तों, और मैक्सिमम केस में दिखाई नहीं जाता। बट अगर दिखाई दे रहा है, परसिस्ट होता है, डिसअपियर नहीं हो रहा है, तो अपने डॉक्टर को जरूर कंसल्ट करें। ठीक है दोस्तों। उसके बाद प्रिकॉशन की बात करें कि पहला प्रिकॉशन होता है फॉलो डॉक्टर एडवाइस। डॉक्टर जैसे आपको सलाह दे रहे हैं तो उसी हिसाब से आप एक जो दवाई है उसको इनटेक करें। एंड एक स्पेशल प्रिकॉशन होता है, जो सेकंड प्रिकॉशन होता है, कोई प्रेग्नेंट या ब्रेस्ट फीडिंग लेडी यूज करने से पहले डॉक्टर को जरूर कंसल्ट करें। कोई भी किडनी, लिवर या हार्ट पेशेंट होते हैं, यूज करने से पहले डॉक्टर को जरूर कंसल्ट करें।
दोस्तों उसके बाद एक स्पेशल प्रिकॉशन होता है कि दोस्तों कोई भी दवाई अपने मन मर्जी से यूज ना करें। कोई भी दवाई यूज करने से पहले अपने डॉक्टर को जरूर कंसल्ट करें। और दोस्तों डॉक्टर का दिया हुआ दवा अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो अपने नियरेस्ट फार्मासिस्ट को आप जरूर कंसल्ट करें। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन बटन को दबाना मत भूलना। दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहे, मस्त रहे, स्वस्थ रहे, बोलते रहे जय महाकाल।